والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. محترم حضرات، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم نے معانی قرآن کی تفسیر کر ختم کی اور آج انشاءاللہ پھر سے سورۃ فاتحہ کی ابتدا کرنے والے ہیں، لیکن کچھ باتوں پہ غور کرنا بہت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا تو یقول الرسول یا رب ان قومی اتخذوا هذا القرآن محجورا. اللہ تعالیٰ کے دربار میں رسول شکایت کریں گے کہ میرے پروردگار، میری قوم نے قرآن کو محجور کر دیا. حجر کا معنی ہوتا ہے بکواس، بےحدہ گوئی، اور حجر کا معنی ہوتا ہے توڑ دینا، متروک کر دینا. دونوں تفسیر سیکھی گئی ہے. ایک تو یہ کہ جب قرآن پڑھا جاتا تھا تو کافر لوگ اس کے بارے میں بےحدہ گوئی کرتے تھے، بکواس کرتے تھے کہ یہ جادو ہے یا کہانت ہے یا ایسا ہے ویسا ہے، اس کو انہوں نے کر لیا، بنا دیا، ایسی بکواس کیا کرتے تھے. تو اس کو حجر بنا دیا، جو ہے یعنی بکواس کا ذریعہ بنا دیا، بےحدہ گوئی کا ذریعہ بنا دیا انہوں نے قرآن کو. اور دوسرا معنی یہ ہے کہ انہوں نے قرآن کو متروک کر دیا، یعنی نہ قرآن کو سنا، نہ اس پہ توجہ دی، نہ قرآن کو پڑھا، نہ اس کے معنی مفہوم کو سمجھا، نہ اس پر عمل کیا. اللہ تعالیٰ نے، جیسا کہ معلوم ہے، حضرت آدم علیہ السلام سے انسانوں کی ابتدا کی، آدم علیہ السلام کا جوڑا بنایا، ان کو جنت میں بسایا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو امتحان سے گزارا، اور بتانے کے بعد امتحان سے گزارا، اور جب اس امتحان میں جو وہاں جنت میں ان کے لیے مقرر کیا گیا تھا، آدم علیہ السلام کامیاب نہیں ہو سکے تو ان کو دنیا میں آنا پڑا. دنیا میں آنے کے بھیجتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی اہم بات بتائی تھی کہ جاؤ تم، لیکن فیما یا تم منی ہدن فمن اتبع ہدایا فلا یضل ولا یشقا ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا ونحشرہ یوم القیامۃ اعمى. جاؤ تم، اور ایک بات کا دھیان رکھنا کہ جب میری طرف سے تمہارے پاس ہدایت، رہنمائی، گائیڈنس آ جائے تو فمن اتبع ہدایا، تو جو میری رہنمائی، تعلیم اور گائیڈنس کی پیروی کرے گا، پیروی کا مطلب یہ ہے کہ اس کا اہتمام کرے گا، اس کو سنے گا، اس کو سمجھے گا، اس پر عمل کرے گا، تو اس کو دو فائدہ ملے گا، فلا یضل ولا یشقا، نہ تو وہ گمراہ ہوگا، راستہ بھٹکے گا، اور نہ ہی بدنصیبی اور بدبختی سے قریب آئے گی. اور دو عظیم فائدہ ہے، اور دو ہی فائدہ جو ہے انسان کو مطلوب ہے کہ وہ صحیح راستے پہ چلتا رہے، اور صحیح راستے پہ چلنے کے بعد جو ہے کامیاب ہو جائے. یہ دونوں باتیں اللہ تعالیٰ کی ہدایت و تعلیم پر عمل کرنے سے حاصل ہوں گی. لیکن اس کے برعکس اللہ تعالیٰ فرمایا کہ اگر اس ہدایت کو کا انسان نے اہتمام نہیں کیا، اس پہ توجہ نہیں دی، اس سے روگردانی کی، من اعرض عن ذکری، میری تعلیم اور میرے ذکر کو جس نے نظر انداز کر دیا، اس سے روگردانی کی، منہ موڑ لیا، تو دنیا میں سب سے بڑا نقصان کا یہ ہے کہ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا، اس کو تنگی اور پریشانی اور مشکلات کی زندگی ملے گی. اس کو بظاہر وہ چاہے دولت میں ہو، اقتدار میں ہو، دنیا کی چمک دمک میں ہو، لیکن حقیقت کیا ہے
कि वो हमेशा परेशान रहेगा, मुश्किलात का शिकार रहेगा, सुकून और इत्मीनान को नसीब नहीं होगा, हर वक्त एक परेशानी निकलेगा दूसरी परेशानी चला जाएगा और जिंदगी भर उसके लिए जो है टेंशन और परेशानियां हैं और आखिरत में उसको हम अंधा उठाएंगे। दूसरी बात यह है कि ये दुनिया अल्लाह ताला ने बनाई है और कायनात के खालिक इरादे की हकीकत को जानने वाला कोई नहीं। अल्लाह ताला ने कुरान अजीम में दुनिया की हकीकत मुतअज्जिद मकामात पे बयान की है और एक जुमले में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि हमर हयात दुनिया इल्ला मताउ गुरूर, कि दुनिया की जिंदगी धोखे का सामान है। और अल्लाह के नबी ने फरमाया कि इन्ना हाज़ी दुनिया हुलवतुन खज़िरतुन व इन्ना अल्लाह मुस्तख़लिफ़ुकुम फ़ीहा फ़नाज़िरुन कैफ़ तअमलून, कि देखो ये दुनिया रसीली है, सरसब्ज़ व शादाब है, अल्लाह ताला इसमें तुमको जानशीन बनाने वाला है और देखने वाला है कि तुम क्या अमल करते हो, कैसे अमल करते हो। तो अल्लाह ताला ये देखने के लिए तुमको इसमें डालने वाला है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और मजीद वजाहत फरमाई और कुरान में भी अल्लाह ताला वज़रिब लहुम मसलन हयाति दुनिया समाइन अंज़लनाहु मिनस समाइ फ़ख़्तलत बिही नबातुल अर्ज़ फ़अस्बह हशीमन तद्रूहु रियाह। अल्लाह ताला फरमाता है दुनिया के मिसाल कैसे है, आसमान से पाए निकला, जमीन में जो सूखे पौधे मुरझाए हुए थे उसके अंदर जिंदगी पैदा हो गई, फिर वो पौधे सूख कर जो है पूरा करकट बन गए और हवाएं उनको उड़ा ले गई। ये दुनिया की हकीकत है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़ुरिबा इन मत्आम इब्ने आदम ज़ुरिबा लिद्दुनिया मसलन, कि देखो इब्ने आदम का जो खाना है ना, दुनिया की मिसाल उसी से दी गई है। वह इन कद्दहू व मल्लहू फलयंजु इलामा यसीर, कि उसमें जो है आदमी खाने में क्या जितना मसाला डाले या नमक लगाए या कुछ भी करे, खूब अच्छा से अच्छा खाना बना लो, लेकिन खाने के बाद खाने का अंजाम क्या है, वो कैसे निकलता है, पेशाब की सूरत निकल जाता है, पेशाबी सूरत निकल जाता है और इंसान के बदन में जाके घुल जाता है, खत्म हो जाता है। तो दुनिया की भी हैसियत है और अल्लाह के दरबार में अल्लाह के नबी ने फरमाया क्या दुनिया मलऊनतुन मलऊनुन मा फीहा इल्ला ज़िक्रुल्लाह व मा वालाहु औ आलिमन औ मुतअल्लिमन, कि देखो दुनिया सारी की सारी मलऊन है, यानी इस पर अल्लाह की फिटकार है, यानी इस तरह रद्दी है ये दुनिया, इस तरह बेकार है कि उस पर अल्लाह की फिटकार है, अल्लाह की रहमत से दूर है। और जितनी चीजें भी दुनिया में है वो सब अल्लाह की रहमत से दूर है, लेकिन इसमें कुछ चीजें इस लानत से बाहर आ जाती हैं। वो चीजें क्या है, सबसे पहली चीज है जिक्र अल्लाह, अल्लाह का जिक्र, अल्लाह की तालीम, अल्लाह की हिदायत, अल्लाह के दीन पर अमल करना और जो चीजें उससे मुताल्लिक हैं उसके ताबे अल्लाह के जिक्र के। और आलिम जो अल्लाह की भेजी हुई तालीम को जानने वाला है, वो रानत से निकला हुआ है, जो अपनी जिम्मेदारी को अदा करता है, या फिर जो आदमी सीखने में लगा हुआ है कि अल्लाह के दीन को सीख रहा है और उसका एहतमाम कर रहा है, वो रानत से निकला हुआ है, बाकी सब पे अल्लाह की रानत है। तो ये दुनिया की हकीकत यही है। और ये दुनिया आप देख लीजिए, इस सारी दुनिया जिसमें बहुत बड़े बड़े जो है सामान है, सोना है, चांदी है, हीरे जवाहरात हैं, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें हैं, प्रॉपर्टियां हैं, करोड़ों अरबों के रुपए हैं, इन सब की हकीकत क्या है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझाया अपने सहाबा को और इसको आप कसरत से समझाया करते थे और दुनिया और आखिरत का मुआजना करके बताते थे। एक बार आपने अपने सहाबा से फरमाया कि ऐ मेरे सहाबा, देखो ये जो घूर पे बकरी है ना मरी हुई, इसको कोई आदमी कितने में खरीदेगा अगर तुमको दिया जाए, फिर दुकान अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसको कोई आदमी मुफ्त में भी अगर तुम दिया जाए तो नहीं देगा, एक्सेप्ट नहीं करेगा, ये तो अपनी जिंदगी में भी आए दाल पकड़ी चीजें कनकटी हुई जब काम नहीं है, तो अभी कौन खरीदेगा इसको,
तो कहा कि यही दुनिया की हकीकत है, दुनिया इससे भी ज्यादा अल्लाह के नजदीक हकीर है, उसकी कोई हैसियत नहीं। जितना तुम मरी हुई बकरी को कबूल करने के लिए तैयार नहीं हो, इतना ही अल्लाह ताला के नजदीक दुनिया की भी हैसियत नहीं है। और फरमाया कि लव कानत दुनिया तअजिलु लिल्लाह जनाह बऊदतिन मा सका मिन्हा काफिरन शरबतन आइन अबदा, अगर ये दुनिया अल्लाह के नजदीक मच्छर के पर के बराबर भी होती तो किसी काफिर को एक घूंट पानी भी नहीं मिलता। लेकिन अल्लाह ताला के नजदीक दुनिया की कोई हैसियत नहीं है। इसीलिए आप देखें कि अल्लाह ताला ने इस दुनिया की हकीकत अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए बता बयान फरमाई, वो ये है कि अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि रकातल फजर खैर मिन दुनिया मा फीहा, खाली फजर की जो दो रकातें हैं ना, तो पूरी दुनिया और उसके अंदर जितना सामान मौजूद है उन सबसे बेहतर है। एक पलड़े में अगर पूरी दुनिया को रख दो और एक पलड़े में फजर की दो रकातें रख दो तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये फजर की दो रकातें ज्यादा कीमती, उनकी कीमत ज्यादा है। इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि सौत अहदिकुम फिल जन्नति खैर मिन दुनिया वमा अलैहा, कि जन्नत में एक तोड़े के बराबर जो जगह तुमको मिलेगी वो तो पूरी दुनिया और दुनिया के अंदर जितनी भी चीजें पाई जाती हैं उन सबसे ज्यादा कीमती है। ऐसी फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि लव अन्न इमरातन मिन अहल जन्नति इस्तराज, फरमाया कि अगर जन्नती औरतों में से कोई औरत एक बार खाली झांक दे तो क्या होगा, लमरात रीहुहा मा बैनहुमा, आसमान और जमीन के दरमियान पूरी दुनिया में जितनी भी आसमान और जमीन के दरमियान चीजें हैं वो सब खुशबू से महक उठे, हर एक बार झांक दे जो है। और फरमाया कि लनसीफ हुआ अलग रात या खैर मिल दुनिया हमारी, फरमाया कि जो एक दुपट्टा उसके सर पे है और एक ओढ़नी जो उसके सर पे है उसकी कीमत पूरी दुनिया और दुनिया के अंदर जितनी चीजें हैं मिलकर मिलकर कीमत नहीं बन सकती। समझाने का इससे बड़ा कोई अंदाज हो सकता है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया की हकीकत बिल्कुल खोल के बयान कर दी। और कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युह नबी कुल अज़वाजिक इन कुन्तुन्ना तुरिदना हयात दुनिया व ज़ीनता फतअलैना उमत्तिकुन्ना व उसर्रिहकुन्ना सराहन जमीला, ये नबी की बीवी हो अगर तुमको दुनिया चाहिए। इस आयत का ख्याल नुज़ूल यह है कि उन्होंने कुछ मुतालबा किया कि हमारा खर्चा बढ़ाया जाए, बहुत सारी चीजें जो औरतों को मिलती है हमें मयसर नहीं है, तो ये बहुत जब कसरत से मुतालबा हो गया तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि आप अपनी बीवियों को साफ साफ बता दीजिए इन कुन्तुम तुरिदुनल हयात दुनिया व ज़ीनता फतअलैना उमत्तिकुन्ना व उसर्रिहकुन्ना सराहन जमीला, आओ तुमको कुछ दे दिला देते हैं, ऐसे नहीं छोड़ेंगे, कुछ दे देंगे, कपड़ा लत्ता कुछ पैसा वैसा दे के जो है तुमको आराम से छोड़ देते हैं, तलाक दे देते हैं, जाओ जहाँ तुमको दुनिया मिले चली जाओ। और उसके बाद फरमाया वो इन कुन सुन न तुरीद न अल्लाह व रसूल हु व दार आखिरता व इन अल्लाह आदर इल मुहसिनात मिन कुन अजरन अजीमा, लेकिन अगर उसके मुकाबले में थोड़ा सब्र कर लो और दुनियावी चाहत और ख्वाहिश को दबा दो, अल्लाह उसके रसूल और आखिरत के घर को इख्तियार कर लो तो अल्लाह ताला ने तुम में से नेकियां करने वालों के लिए बहुत बड़ा अजर तैयार कर रखा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पूछा कि ऐ अल्लाह जो सबसे मामूली दर्जे का जन्नती है तो उसको क्या देगा, क्या मिलेगा उसको, सबसे जो एकदम आखिरी दर्जे का जन्नती है उसको क्या मिलेगा? तो कहा कि ऐ मूसा मैं उसको बुलाऊंगा और कहूंगा कि ऐ इब्ने आदम क्या तू इस बात से राजी हो जाएगा कि तुझे इतनी प्रॉपर्टी इतनी जायदाद इतना धन दौलत इतना इख्तदार दे दिया जाए जैसे दुनिया के किसी बादशाह को हासिल था, मतलब तुझको अगर हिंदुस्तान दे दिया जाए तो क्या तू खुश हो जाएगा? एक मुल्क है हा? तो जाहिर सी बात है कि जिसको बेचारे को जो है 10x10 का कमरा दुनिया में नहीं मिला हुआ था
और जो है एक झोपड़ा रहने के लिए मैसर नहीं था। अगर जो कह दिया जाए कि भैया तुमको बम्बई का हाकिम बना रहे, ये पूरी बम्बई तुम्हारी है, तो खुशी तुम्हारे कोई ठिकाना होगा? तो कहेगा अल्लाह तआला बिल्कुल, ये तो विश्व तुम्हें और क्या चाहिए, खुश हो जाऊंगा। तो अल्लाह तआला फरमाएगा कि वल्लाह का मिसलोहा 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 मिसलोहा, फरमाया कि तुझे इतना तो हमने दिया, उसके मिसलाओ उसके मिसलाओ उसके मिसलाओ उसके मिसलाओ, यानी पांच गुना। राजी है तो खुश हो जाएगा, कहा अल्लाह तआला बिल्कुल खुश हो जाऊंगा। कहा ठीक है चल, उतना तो दिया जितना हमने कहा, उसके बाद और उससे दस गुना ज्यादा देता हूँ। और उसके बाद जो है, जो तेरी आंखों को भाए और जो तेरा दिल चाहे वो सब तुझे मिलेगा। तो आप बताइए कि अगना दर्जे की जन्नती का यह आलम है। फरमाया कि आला पूछा उधर जरा ने कि आला दर्जे की जन्नती क्या मिलेगा, फरमाया उदय का सरस तो करामत बेदी, उनकी करामत उनकी इज्जत का पौधा तो मैंने अपने हाथ से लगाया है। वो एक ऐसी चीज है कि न किसी आंख ने देखा, न किसी जो है कान ने सुना, न कोई दिल का तसव्वुर कर सकता है। वो तो वहाँ आने के बाद देखने के बाद मालूम हो सकता है, उसकी तफसीर भी बयान की जा सकती है। तो अल्लाह ताला ने कि आखिरत जो है दुनिया को छोड़ के आखिरत की फिक्र करने वालों के लिए अल्लाह ताला ने इतना मुकाम दिया। और दूसरी बात, अल्लाह के नबी फरमाया कि अच्छा चलो देख लो, दुनिया और आखिरत की नेमतों का अंदाजा करने के लिए और मशक्कतों का भी अंदाजा करने के लिए, जो दुनिया में सबसे मालदार आदमी, सबसे आयतो इशरत में रहने वाला, सोने का नवाला खाने वाला, और समझ लो कि गुलामों नौडियों के हाथ से चलने वाला, उसको लाया जाएगा। और जो है अल्लाह सरदार फरमाएगा इसको खाली से उठाओ और जहन्नम में से एक डुबकी मार के निकाल दो। एक डुबकी मार के जब उसको निकाला जाएगा तो उसको पूछा जाएगा हर राय का नीमन कब, तो क्या कभी तूने जो है मजे की जिंदगी गुजारी है, कभी कोई नेमत देखी है? तो कहेगा अल्लाह ताला से तसव्वुर भी नहीं है नेमत क्या चीज होती, मैंने जानता ही नहीं। जो दुनिया का सबसे आला आदमी होगा उसकी पोजीशन होगी। और फिर अल्लाह ताला फरमाएगा जो दुनिया का सबसे महरूम इंसान, सबसे ज्यादा परेशान आदमी था, उसको ले आओ जरा और उसको ले जाओ जन्नत में, खाली एक डुबकी ऐसे डालो और निकाल के ले आओ। तो जब उसको निकाला जाएगा तो कहेगा हर ऐसा दूषण कर दो, क्या कभी महरूमी का सामना किया, कोई तकलीफ हुई? कहा तकलीफ क्या, जानता ही नहीं क्या चीज है तकलीफ। तो ये जो है दुनिया और आखिरत का फर्क है मेरे भाई। अल्लाह ताला ने ये दुनिया खत्म होने के लिए बनाई और कहा कि चंद दिन तुमको जाना है मशक्कत उठाने के लिए। फिर खबर अल्लाह ताला फरमाया कि इंसान मशक्कत में रहेगा। या यह इंसान इन्नका ताबिउन इला रब्बिका कदा, ए इंसान तू अपने रब की तरफ पहुंचने तक जिद्दोजहद मेहनत और कोशिश में रहेगा। ये तो कोशिश के लिए मेहनत के लिए ये दुनिया बनाई गई है, लेकिन कोशिश किस चीज में करोगे? अल्लाह ताला फरमाया बद्दू सिरून अल हयात दुनिया वल आखिरत खैर वअबका, तुम तो भाई दुनियावी जिंदगी को सब कुछ समझ बैठे हो, हालांकि आखिरत बाकी रहने वाली और पायदार है। तो इस बात को मद्देनजर रखते हुए अल्लाह ताला ने कामयाबी की जिंदगी का जो वसीका दिया है और अल्लाह ने जो हिदायत और तालीम दी है इस किताब अजीम के जरिए, अल्लाह ताला फरमाता है कल जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन यहदी बिहिल्लाहु मन इत्तबअ रिज़वानहु सुबुलस सलाम, कि तुम्हारे पास नूर आ गया, रोशनी आ गई और वाज़े किताब खुली हुई किताब आ गई, जिससे अल्लाह ताला हिदायत देता है उन लोगों को जो उसकी रजामंदी की तलाश में हो, सलामती की राहों की और जन्नत में ले जाने वाली राहों की अल्लाह ताला रहनुमाई करता है। इस कुरान का जो इस्तेमाल करेगा वो क्या है, नूर में रोशनी में और सलामती वाली राहों पर चलने वाला होगा। लेकिन अफसोस की बात यह है कि जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रसूल शिकायत करेंगे कि मेरी कौम ने अल्लाह इस कुरान को छोड़ दिया। अब आप देखो कि हमारे पास इतना टाइम है, अखबार पढ़ते हैं तो घंटा घंटा पढ़ते हैं, सोशल मीडिया पे खबरें जो है ईरान की तुरान की घंटों पढ़ते हैं, ऐसे ही जो है गाना जो है या फिल्म है या बाहर सड़कों पे खड़े होकर
घंटों बातें करते हैं, हमारे पास इतना मौजू है, इतने टॉपिक हैं, कभी खत्म नहीं होते हैं। लेकिन हफ्ता हफ्ता गुजर जाता है, महीना महीना गुजर जाता है, बहुत साहबों को कभी कुरान खोल के देखते नहीं कि क्या चीज है ये कुरान जो है। ऐसी अजीम किताब ना तो हम उसको पढ़ रहे हैं, ना सुन रहे हैं, ना समझने की कोशिश कर रहे हैं, और जिंदगी में अमल करना, और जब उसके मैसेज को समझते ही नहीं, उसका इतना भी तो अमल करना कहाँ से मुमकिन होगा। और इस किताब को अल्लाह ने फैसला लेने वाली किताब बनाया, ये कानून है, दस्तूर जिंदगी है, बाहमी मामलात में फैसला लेने के लिए ये किताब अल्लाह ने दी है। लेकिन इसको हम कभी फैसला लेने के लिए कहा जाते हैं, ताबूत के पास जाते हैं, जो शैतानों के पास जिनके पास जाने से अल्लाह रोता है, वहाँ फैसला ले जाते हैं, उससे मुतमिन है, लेकिन इसके फैसले भी मुतमिन नहीं। इसलिए हकीकत यह है कि हम जाहिल हैं, जानते हैं इस किताब की अहमियत क्या है, इसकी अजमत क्या है, इसका मुकाम क्या है। मेरे भाइयों, इसको आज सबसे ज्यादा आज जितना कुरान महजूर है, जितना छोड़ दिया गया है, इससे पहले कभी भी नहीं था। ये कुरान जो है हमारी जिंदगी से बिल्कुल निकलता चला जा रहा है। अल्लाह ताला हमें कुरान की तरफ वापस लाए, कुरान की अहमियत को समझने की तौफीक अता फरमाए, और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।